हेलो दोस्तों, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, वीडियो का टाइटल समझ के जानिए वीडियो किस पे बनने वाला है। दोस्तों, आज का ब्लॉग बड़ी धमाकेदार होने वाला है आप सबके लिए, क्योंकि आप मानो या ना मानो, वीडियो में सबसे ज़्यादा महत्व होता है साउंड इफेक्ट। साउंड इफेक्ट का कैसा प्रभाव है, साउंड इफेक्ट कहाँ से लाएं, साउंड इफेक्ट कैसे लगाएं, साउंड इफेक्ट एक ही जगह कैसे आएंगे और साउंड इफेक्ट कैसे सेट किया जाएगा, ये सब सोल्यूशन लेकर आ चुके हैं। तो एक वीडियो में आपके चार चांद लगा देता है। जो आपका वीडियो कितना भी खराब हो, लेकिन आपकी वॉइस जो लोगों के दिलों में चुभती है वो एकदम लग्जरी हो जाएगी। और वो कहाँ से लगाएं, कैसे लगाएं, कहाँ पर लगाएं, और वो सब जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। कोई वीडियो ख़राब क्यों ना, लेकिन साउंड इफेक्ट एक मैन साउंड इफेक्ट आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं, कैसे डाउनलोड करें, कहीं नहीं मिल रहा है, तो वो हम बताएंगे आपको वीडियो में कैसे लगाना है। मेरे भाई, आपको वीडियो में हमारा कैसा लग रहा है, लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। वीडियो में लास्ट तक बने रहें ताकि वीडियो और भी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक कैपकट एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी और कैपकट VPN कनेक्ट करने पर चलता है। हमारे पास प्रॉक्सी VPN, सबसे पहले आप इसको कनेक्ट कर लें। तो हमारा VPN कनेक्ट है, और ना कनेक्ट हो तो इस ऑप्शन पे मार के आप कनेक्ट कर सकते हैं। आपको अब कैपकट ओपन करना है। कैपकट में न्यू वीडियो पर जाकर क्लिक करना है। अब आपको नंबर से सभी वीडियो को सेट कर लेना है। और यहाँ पर हमारे एक एक करके सभी वीडियो आ गए हैं, पर हमें एक्स्ट्रा जो वीडियो है उन्हें सबको कट करना होगा। पहले हम वीडियो को सेट कर लेंगे। कल भाई तू इंटरव्यू देने गया था, उसका क्या हुआ? हाँ यार भैया गया तो था, लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। हाँ यार भैया गया तो था, लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। रिजेक्ट कर दिया। क्यों, क्या क्यों क्या हो गया? क्यों? उन्होंने कहा कि तुम बहुत हैंडसम हो, कोशिश के लिए देता काम नहीं कर पाएंगे। उन्होंने कहा कि तुम तो दोस्तों, फाइनली हमारा वीडियो रेडी हो चुका है कटने और जुड़ने के बाद। अब हम इस पर करेंगे साउंड इफेक्ट का प्रयोग। हमें ऑडियो में जाना है। ऑडियो के बाद साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अब हम जाएंगे मेमोरी में, और मेमोरी में जाने के बाद हमें जाना है डिवाइस वाले ऑप्शन पर, और यहाँ पर जितने आपके डाउनलोड फनी सॉन्ग होंगे सब आ जाएंगे। देख सकते हैं आप। आप लोग देख सकते हैं। और ये सब डाउनलोड करने में सबसे पहले हम ये वाला लगाएंगे यहाँ पर। आप अपनी वीडियो में अपने हिसाब से लगा सकते हैं। और इसकी वॉल्यूम पर जाना है। इसे हमें लगभग में फुल कर देना होगा। अब आप देख सकते हैं आवाज़। अब यहाँ पर अपना दूसरा ऑडियो सेलेक्ट करेंगे। ऑडियो अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं आप। फिर ऑडियो वाले ऑप्शन पे जाएंगे, साउंड वाले ऑप्शन पे जाएंगे, फिर मेमोरी के ऑप्शन पर, फिर डिवाइस करके यहाँ पर एक एक करके सारे लगा लेने होंगे। चलो अब यहाँ पर हमें जो ऑडियो बनाना है वो बनाना होगा अपनी वॉइस का। वीडियो पे क्लिक करना है,
यहाँ पे हमें वीडियो पर क्लिक करना होगा। अब आएंगे मेन काम पे जो हमें करना है अपने वीडियो में। अब हम जाएंगे ऑडियो इफेक्ट पर। अब इसमें यदि आप देख सकते हैं जिस हिसाब से आपको सेट करना है, हमें तो ये वाला अच्छा लगता है, देख सकते हैं आप। कल भाई तू इंटरव्यू देने गया था, उसका क्या हुआ? आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा एकदम लग्जरी हो चुका है। और इस वाले ऑप्शन पे जाएंगे, ऑडियो इफेक्ट के साइड वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे जाने के बाद इसको ऐसे 70% पे कल करके भाई तू इंटरव्यू देने गया था, उसका क्या हुआ? रेडी कर देंगे। कल भाई तू इंटरव्यू देने गया था, उसका क्या हुआ? हमें ऐसे एक एक करके सारे इफेक्ट लगाने होंगे। उसका क्या हुआ? हाँ पर एक बात ध्यान रहे, इसका वॉल्यूम हमें फुल करना है, 1000 तक कर देना है। जहाँ पे आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं साउंड इफेक्ट। पर याद रहे वीडियो के लास्ट तक बने रहें, तभी आप समझ पाएंगे। वॉल्यूम पे गए, एक कर दिया, क्या हो गया? चेक कर दिया। क्या हो गया? उन्होंने यहाँ पे सेट करेंगे इसको हम। क्या हो गया? उन्होंने कहा कि तुम बहुत हैंडसम हो, ऑफिस की लड़कियां देखकर काम नहीं कर पाएंगी। यहाँ पर हम फिर से साउंड इफेक्ट पे जाएंगे, मेमोरी पे, डिवाइस पे, और यहाँ पर अपने हिसाब से हमने बताया है आपको सेट कर सकते हैं। वीडियो कहाँ से डाउनलोड करना है ये हम लास्ट में बताएंगे वीडियो कहाँ से डाउनलोड करना है, वरना आप भाग जाएंगे वीडियो को छोड़कर, हमें मालूम है। अब यहाँ से जो कलर ब्लैक टाइप का हो जाता है वो वाला फिल्टर लगाना पड़ेगा हमें। सबसे पहले हम वीडियो में ये वाला फिल्टर लगाएंगे। देख सकते हैं ये ऐसे है और ये ऐसे है, देख सकते हैं आप। फिल्टर लगाने के बाद हमारा वीडियो कितना मस्त हो चुका है। यहाँ पर कितना बेहतरीन लग रहा है। कैसा भी फ़ोन हो पर आप अच्छे से करें, वीडियो एडिटिंग अच्छे से करें, तभी हो पाएगा। अब इसके बाद हमें लगाना है अपने सारे एक एक करके सारे म्यूजिक लगा लेंगे हम। अब देख तू। खराब हो जाएगा भाई। खराब हो जाएगा भाई, अम्मा बहन क्या दूंगा मैं इनकी। तो दोस्तों अब आप लोग को बता दें, हम वीडियो को यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेंगे आप। अब दोस्तों हम वीडियो को बाद में अपलोड करेंगे। अब हम आपको बता दें कि आपको म्यूज़िक के लिए इस वाले एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। इसका नाम है मैन स्टैंड को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके बाद में आपको वीडियो पे म्यूज़िक लगा सकते हो। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। आप वीडियो में लगाना समझ गए। आशा करते हैं वीडियो को आपको समझ में आएगा। वीडियो ना समझ में आया तो लाइक कमेंट करना, शेयर ना भूलें। कमेंट में लिख दें वीडियो नहीं समझ में आएगा तो और अच्छी तरीके से आपको समझाने की कोशिश करेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।